नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का टारगेट स्टडी आईक्यू में। दोस्तों, काफ़ी लोग ये चीज़ कमेंट करके पूछ रहे थे कि जो टाइपिंग टेस्ट होना है यूपीपीसीएल एग्ज़ाम में ऑफिस असिस्टेंट के लिए, उसके बारे में कन्फ्यूज़न था उन लोगों को। और उसका कन्फ्यूज़न मैं इस वीडियो में दूर करूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो, सो दैट सारी चीज़ें आपको क्लियर हो सके कि कैसे आपको क्या करना है। देखो, ये चीज़ तो सबको पता होगी कि इसमें जो सिलेक्शन होगा वो रिटन और टाइपिंग के बेसिस पर होगी। रिटन एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद में आपका स्टेज 1 स्टेज 2 में रिटन एग्जाम होगा। उसके बाद में आपका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। अब देखो, टाइपिंग में क्या है, जो यूपीपीसीएल का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, सही बात बताएं तो उस नोटिफिकेशन में काफ़ी कंफ्यूजन क्रिएट किया है टाइपिंग को लेकर कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में टाइपिंग करनी है कि केवल हिंदी में टाइपिंग करनी है। तो उन लोगों ने सच में इसमें बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट कर रखा है। जैसे कि देखो, यहाँ पर उन्होंने जो क्वालिफिकेशन मांगा है इस पोस्ट के लिए, उसमें साफ साफ लिखा है कि एक तो सिंपल आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए। दूसरा, यहाँ पर लिखा है कंप्यूटर पर हिंदी में न्यूनतम 30 प्रति शब्द मिनट की गति होनी चाहिए। यहाँ पर इन्होंने क्वालिफिकेशन में इंग्लिश का एक बार भी जिक्र नहीं किया है, केवल हिंदी का यहाँ पर इन्होंने जिक्र किया है। इसका मतलब ये हुआ यहाँ क्वालिफिकेशन देखकर कि हिंदी में आपका 30 प्रति शब्द मिनट की स्पीड होनी चाहिए। लेकिन इन्होंने आगे कंफ्यूज किया है। कंफ्यूज इन्होंने यहाँ पर किया है कि यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, द्वितीय भाग की लिखित परीक्षा में प्राप्त किए अंकों की मेरिट के आधार पर हिंदी व इंग्लिश टंकण। यहाँ पर इन्होंने हिंदी अथवा अंग्रेजी नहीं लिखा है। अथवा वर्ड लिखा होता तो मतलब होता कि आप हिंदी में भी कर सकते हैं या आपका मन हो आप इंग्लिश में कर सकते हैं। इन्होंने लिखा है हिंदी व इंग्लिश, यानी कि हिंदी में भी करना है आपको और इंग्लिश में भी करना है। जबकि पहले लिखा था कि केवल हिंदी अनिवार्य है, यहाँ पर दोनों चीज़ें लिख दी हैं। इसी वजह से ज़्यादातर स्टूडेंट में कन्फ्यूज़न क्रिएट हो रहा है कि हमें दोनों करनी है या एक करनी है। चलो मैं उस कन्फ्यूज़न को थोड़ा दूर करता हूँ, आगे पढ़ते हैं। यहाँ पर तो इन्होंने बताया कि ठीक है 3 गुना स्टूडेंट्स को बुलाएंगे। आगे इन्होंने अपने नोटिफिकेशन में क्या लिखा है वो मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, यहाँ पर लिखा है कि टंकण हेतु अभ्यर्थियों को कंप्यूटर पर 5 मिनट की परीक्षा में भाग लेना पड़ेगा। ठीक है, 5 मिनट की परीक्षा होगी और हिंदी में आपको कृति देव 010 और 016 फॉन्ट ले जाना पड़ेगा। ठीक है, हिंदी के लिए तो आपका ये वाला फॉन्ट हो गया जिसपे आपको एग्जाम देना होगा। अब आगे क्या लिखा है इन लोगों ने, हाँ, चयन हेतु हिंदी टंकण में न्यूनतम 30 प्रति शब्द मिनट की गति प्राप्त करना करना अनिवार्य है। अर्थात हिंदी टंकण हेतु निर्धारित इस गति को प्राप्त न कर पाने वाले अभ्यर्थी चयन प्रक्रिया से बाहर हो जाएंगे। यानी कि हिंदी और इंग्लिश दो चीज़ें हैं। तो प्रोसेस क्या है इनका कि हिंदी तो आपके लिए कंपलसरी है, हिंदी तो आपको अनिवार्य है। अगर हिंदी में आपके 30 शब्द प्रति मिनट होंगे तब तो आप एलिजिबल होगे आगे प्रोसेस के लिए, अंग्रेजी के लिए। अदरवाइज अगर आप हिंदी में 30 प्रति शब्द मिनट नहीं निकाल पाए तो आप तो उसी समय डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। ठीक है, हिंदी तो आपका कंपलसरी है, वो तो आपको आनी ही चाहिए। उसके साथ साथ अगर आप हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी में न्यूनतम 35 शब्द मिनट अगर आप टाइप कर देते हैं तो आपको 20 में से 20 नंबर मिल जाएंगे। ठीक, हिंदी में आप 30 शब्द प्रति मिनट और साथ ही साथ अंग्रेजी में 35 शब्द प्रति मिनट अगर आप निकाल देंगे तो आपको 20 में 20 मिल जाएंगे। और अगर मान लीजिए आपको हिंदी में 30 नहीं आ पा रहे हैं और आप अंग्रेजी में 35 कर ले रहे हैं तो भी आप डिस्क्वालीफाई हैं, क्योंकि हिंदी मैंडेटरी है। मतलब हिंदी अगर क्वालिफाई करोगे तभी इंग्लिश वाला टाइपिंग आपको करने को मिलेगा। अगर आप हिंदी टाइप नहीं कर पाओगे और इंग्लिश टाइप कर लोगे तो आप ऑलरेडी डिस्क्वालीफाइड हो। ठीक है, इसके बाद में आगे देखो लिखा है इन्होंने, अन्यथा की स्थिति में कोई अंक प्रदान नहीं किया जाएगा। मतलब अगर आप हिंदी को क्वालिफाई नहीं करते हैं और इंग्लिश क्वालिफाई कर लेंगे तो आपको 0 मिलेगा। लेकिन अगर आप हिंदी क्वालिफाई कर लेते हैं और इंग्लिश में आप 35 की स्पीड नहीं निकाल पाते हैं तो भी आपको 20 में से कुछ ना कुछ मार्क्स दिया जाएगा। उस कंडीशन में आपको 0 मार्क्स नहीं मिलेगा। उस कंडीशन पर आपको जो मार्क्स मिलेगा उसी हिसाब से एक मेरिट तैयार करी जाएगी। मान लो हो सकता है यहाँ पर 20 में से आपको हिंदी का कर लिया तो आपको 10 मिल जाए, या कितनी आपने एरर की उस हिसाब से मार्क्स डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे।
तो इस हिसाब से एक मेरिट बनाई जाएगी, उसके बेसिस पर सिलेक्शन होगा। यानी कि आप ये चीज़ समझ गए, आपका डाउट अब क्लियर हो जाना चाहिए कि आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों पर टाइपिंग करनी है। हिंदी कंपलसरी है, अनिवार्य है। अगर हिंदी में नहीं कर पाए तो इंग्लिश की टाइपिंग करने को नहीं मिलेगी, और अगर हिंदी को आप पास कर गए तभी आपको इंग्लिश करने को मिलेगी, और अगर इंग्लिश भी कर लिया तो 20 में 20 मार्क्स हो जाएंगे, अदरवाइज आपको थोड़े से कम मार्क्स मिलेंगे, और अदरवाइज कंडीशन में आपको 0 मिलेगा। ठीक है, तो ये पूरा प्रोसेस है। अब अभी भी अगर किसी को डाउट होता है कुछ तो वो कमेंट करके पूछ सकता है। और बाकी रही पोस्ट सेक्रेटरी की और स्टेनो की और एआरओ की, तो उसके लिए भी अगर आपको टाइपिंग में अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, उस पर भी मैं वीडियो बना दूंगा। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और बहुत जल्दी हम लोग इस पर कोर्स स्टार्ट करेंगे, तैयारी करना पूरी शुरुआत कर देंगे। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।